फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पता है कि प्लांट्स जो होते हैं बहुत यूज़फुल होते हैं हमारे लिए। तो कुछ प्लांट्स जो होते हैं वाकई में ही बहुत ज़्यादा यूज़फुल होते हैं। तो उनमें से ये एक प्लांट है जिसका नाम है मैक्सिको मिंट। वैसे इसे अगर हम आम तौर की भाषा में इसे अजवाइन का पौधा कहते हैं। अजवाइन का वैसा पौधा नहीं है, पर ये अजवाइन का, इसमें जो महक है वो अजवाइन की जैसी होती है। ये खांसी में बहुत अच्छा काम करता है आपका। तो ये आपके टेरेस में ज़रूर होना चाहिए, बालकनी में या टेरेस पे ज़रूर रखें, क्योंकि ये आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल हो सकता है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।